यह एक सच्ची घटना है। 6 जून 1981 का दिन था। बिहार के मांझी रेलवे स्टेशन से एक पैसेंजर ट्रेन सहरसा के लिए निकल चुकी थी। ट्रेन में मात्र 9 डिब्बे थे और उनमें बहुत ही बुरी तरह भीड़ था। ट्रेन के अंदर तो भीड़ था ही साथ ट्रेन के छत पर भी लोग चढ़े हुए थे। यहाँ तक कि ट्रेन की इंजन पे भी लोग बैठे थे। मौसम अचानक से बिगड़ने लगा। बहुत ही जोरों से हवाएं चलने लगी। काफी जोरों से आंधी और बरसात होने लगी। ट्रेन बागमती नदी के ऊपर बने पुल पर पहुंच चुकी थी और तभी ड्राइवर ने अचानक से इमरजेंसी ब्रेक लगा दी। पटरी पर बारिश के कारण काफी ज्यादा फिसलन था और अचानक से